इतनी साफ सफाई है रेलवे स्टेशन पर और बहुत ही क्लीनेस्ट रेलवे स्टेशन है। ये हमारे आगे जो खड़ी हुई है अम्बेडकर कटरा अम्बेडकर एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 4 पर खड़ी हुई है। और देखिए कितनी साफ सफाई है रेलवे स्टेशन पर। बहुत ही क्लीनेस्ट रेलवे स्टेशन। और ये सामने खड़ी हुई है श्री शक्ति एक्सप्रेस। 11:25 पे यहाँ से प्लेटफॉर्म नंबर 5 से और ये देखिए May I have your attention, please? Train number 22462 from Sri Mahadev to Mumbai, Bala, will depart